Let's go. सीधे मिला है शांति हो गई ना घुटने ठीक है घुटने नीज ये ना इनके मुंह पर ना रखा इधर यहाँ आ जा सारा देखा वहाँ जा ये पेन यहाँ पे ये रिलैक्स रिलैक्स करो बिल्कुल रिलैक्स करो रिलैक्स आई मम्मी यस ओके रिलैक्स जिला करो थोड़ी सी ये देखो ओके ठीक इधर आओ रिलैक्स रिलैक्स ढीला छोड़ो यस ओके इधर पेन है आई मम्मी का ये पेन ठीक है यहाँ पे इधर पेन पेन रिलैक्स रिलैक्स छोड़ दो ओके ठीक ऐसे अंगूठा उठा रहे हो लाइव देख रहे हैं लोग ओके ढीला करो रिलैक्स करो रिलैक्स आई मम्मी रिलैक्स ओके ओके अब तो नहीं क्या है हल्का यहाँ रिलैक्स करो अब ठीक है रिलैक्स ये उठाओ देखो उठाओ लेट जाओ उठाओ से लेट जाओ यस पेट पे रखो हाँ ढीला छोड़ दो जितना ढीला छोड़ो उतना बढ़िया आपके लिए रिलैक्स करो लंबी लंबी सांसें लो पेट से जैसे बच्चा सांस लेता है पेट अंदर बाहर पेट लेते रहो इसको ढीला छोड़ो इसको ढीला छोड़ो लो सांस लो छोड़ दो ओ ये छोड़ दो इसको मजा आया जिंदगी मिल गई कि नहीं मिली इधर आ बेटा ये पेन है रिलैक्स करो टांग को बिल्कुल रिलैक्स करो अभी टाइट है टांग ढीली करो यस छोड़ दो बेटर ओके ये रिलैक्स कर दो टांग को बिल्कुल रिलैक्स कर दो रिलैक्स करो यस गुड यस अब ठीक है कि दर्द है यहाँ पे
यहाँ पे है, दबा दे ऐसे। हाँ ढीला छोड़ दो, यस, ढीला छोड़ दो इसको, रिलैक्स रिलैक्स रिलैक्स, यस, हाँ हाँ हाँ, ढीला छोड़ो। दिन निकला, इधर घूमो ऐसे, और इसको हाथ को नीचे रखो, खड़े हो जाओ, ऐसे उठना है बेड से हमेशा, ठीक है। साइड लेके पहले पाँव नीचे, उठना, रिलैक्स, ढीला छोड़ दो, खड़े हो जाओ। ओके, बताओ इनको कैसा फील करते, ठीक हो? आराम लग रहा है? कैसा आराम लग रहा है? बढ़िया। चल के देख लो ना, घूम के देख लो। बताओ जैसा प्रॉब्लम कैसा था? पूरा बॉडी में दर्द है, हल्का हल्का महसूस हो रहा है, काफी आराम हो रहा है। बॉडी की प्रॉब्लम दूर हुई कि नहीं हुई? कब से प्रॉब्लम थी, जो भी है बताओ ना। 20-25 साल हो गए। नजदीक ले जाए इनके। 20-22 साल हो गए। ये दर्द का पूरी बॉडी में दर्द है, आज आराम मिला थोड़ा। क्या क्या था? घुटने घुटने में, ये हाथ पे रात को सुन्नापन हो जाता था, अभी आराम है। Okay, she was having a lot of problems. Since the last 20 years, she was having pain over there, all over the body, pain here, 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 in the leg as well, and both the knees. And I'm able to fix her problem. She has seen a lot of doctors and physiotherapists, but all in vain. Nobody could fix her problem. Today he's here in Kolkata for her first sitting, so I've been able to fix her problem. Happy with the treatment? इनके ऊपर मारना. Happy with the treatment? Corona. That's why she's happy with the treatment. She's here. पहली बार आई है ये सीटिंग देने के लिए कोलकाता के अंदर. इनको पिछले 20 साल से प्रॉब्लम था, जो कि अभी एक ही सीटिंग दिया इन्होंने पहला. जो कोई भी इनकी प्रॉब्लम जो ऊपर से लेकर टॉप टू टॉप तक शी वाज हैविंग. इनको बहुत ज़्यादा पेन था, सीवियर इरिटेटिंग, जो कहीं भी मेडिकेशन से या थेरेपी लेके कहीं भी ठीक नहीं हो पाई थी. पहली सीटिंग ली है तो इनको मेरे ख्याल से बहुत आराम लगा. कितने एज आपकी? 58 ईयर ओल्ड शी इज. हाउ मेंटेन शी हैज. बट इनको कितनी प्रॉब्लम बड़ी थी. 58 साल में एक भी दिन ऐसा रिलैक्स हुआ है आप कभी भी? आराम मिल रहा है. मैं क्या कह रहा हूँ, मैं 58 साल में एक भी दिन ऐसा रिलैक्स हुआ है? ऐसा दिन कब आया? 20 साल पहले. 20 साल पहले. ओके, तो प्रॉब्लम जो इनकी 20 साल से चली आ रही थी सिंगल सिटिंग में, आराम बहुत और काफी मैं आराम आपको है. बता दूं इनका पूरी दुनिया में इलाज नहीं है. दिस इज द ओनली CLM ट्रीटमेंट दैट कैन क्योर. सही बात है. ओके, गुड, हैप्पी. उसके पास बाय बाय.